हेलो दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे होम थिएटर में आने वाली साउंड की प्रॉब्लम के बारे में। ये प्रॉब्लम क्यों आती है और किसके कारण आती है और उस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व किया जाता है, इस वीडियो में हम आपको यही बताएंगे। तो देखिए दोस्तों, ये हमने इसका ऑडियो बोर्ड निकाल दिया है। देखिए ये 20-30 आई से ऑडियो बोर्ड है, 3 आई से लगी हुई है इसमें। इसी कनेक्टर भी हमने निकाल दिए हैं। देखिए अब दोस्तों, जो इसकी आईसी है उनको कैसे निकालते हैं यह हम इस वीडियो के अंदर आपको बताएंगे। देखिए दोस्तों, इन आईसी को निकालने के लिए हम क्या करते हैं, इसको पहले पेस्ट लगा देते हैं। इसकी जो पिन है ये 5 पिन की आईसी है, 3 आईसी लगी हुई है इस बोर्ड के अंदर। अब दोस्तों, ये इसकी हीट सिंक है, इसको भी खोल लेते हैं। अब ये हीट सिंक के स्क्रू हमने खोल दिए हैं। अब दोस्तों, ये डिसोल्डिंग पंप है, इसकी सहायता से हम इसको आईसी को डिसोल्डिंग करते हैं। दोस्तों, ये बड़ा गजब का पंप है और इसकी सहायता से ये आईसी लगाने का बहुत ही स्मार्ट तरीका है। बहुत ही स्मार्ट तरीके से ये आईसी को डिसोल्डिंग करता है और बहुत ही कम टाइम में हम इसकी द्वारा आईसी को निकाल सकते हैं। देखिए दोस्तों, सिर्फ 1 ही मिनट ले गए इसको निकालने के लिए। देखो कितनी आसानी से ये आईसी डिसोल्डिंग हो चुकी है। अब देखिए इसको आने से निकाल देंगे इसको। देखिए आसानी से निकल जाएगी आईसी। ये देखिए कितनी स्मार्ट तरीके से आईसी निकल गई है। अब दोस्तों, इन आईसी को चेंज करते हैं। ये नई आईसी है, इसी की जगह इनको चेंज करेंगे हम। पहले जो खराब आईसी है इनको निकाल देते हैं। इसके स्क्रू खोल देते हैं आईसी के। देखिए ये नट बोल्ट सभी खुल चुके हैं। ये देखिए तीनों खराब आईसी हैं, इनको हम फेंक देते हैं और इनकी जगह ये न्यू आईसी इसमें लगाते हैं। दोस्तों, ये आईसी का नंबर है 2030। अब तीनों आईसी को इसके अंदर इंस्टॉल कर देते हैं। और दोस्तों, ये आईसी हीट सिंक से अच्छी तरह कनेक्ट होनी चाहिए ताकि कोई एयर गैप ना रहे। एयर गैप रहेगा तो दोस्तों आईसी हीट होगी और जल्दी ख़राब होने के चांस रहते हैं। हीट सिंक से प्रॉपर कनेक्ट होनी चाहिए और ये आईसी के पीछे हीट सिंक कंपाउंड भी होना चाहिए, ये बहुत ज़रूरी है। देखिए ये टाइट हो चुकी है आईसी। अब इनको इस बोर्ड के अंदर इंस्टॉल कर देते हैं। देखिए ये हमने इंस्टॉल कर दिए हैं। अब ये स्क्रू भी टाइट कर देते हैं इसकी। स्क्रू भी जो है अच्छे से स्टार्ट कर देते हैं। तो दोस्तों, ये स्क्रू भी इसके अच्छे से टाइट हो चुके हैं। अब इसको अच्छे से सोल्डिंग कर देते हैं। ये 5 पिन वाली आईसी है, इसकी 5 पिन प्रॉपर सोल्डिंग होनी चाहिए। ये अच्छे से सोल्डिंग होनी चाहिए तीनों आईसी, और पिन भी एक दूसरे से शॉर्ट नहीं होनी चाहिए, न तो आईसी फिर खराब हो सकती है। और दोस्तों, सोल्डिंग करने के बाद में हम क्या करेंगे ताकि कोई शॉर्टिंग ना रहे आईसी की पिनों के बीच में, ये चिमटी की सहायता से
हम इसको एक बार इन्हीं के बीच में घुमा देते हैं ताकि कोई सॉल्टिंग का चांस ना रहे। तो दोस्तों ये सॉल्टिंग बॉडी भी हमने इसकी हटा दी। अब इसको दोबारा से इस बॉडी के अंदर इंस्टॉल कर देते हैं। जो ऑडियो बोर्ड है इससे पहले इसके कनेक्टर लगा देते हैं। ये कनेक्टर इनपुट का है 12012 जो ट्रांसफॉर्म से आ रहा है, और ये पावर स्टेबल का कनेक्टर है, ये स्पीकर का है, ये इनपुट का है। इसके नट बोल्ट टाइट कर देते हैं। तो दोस्तों ये नट बोल्ट टाइट हो गए, और ये स्पीकर वाला कनेक्टर भी हमने लगा दिया जो कि ऊपर का कनेक्टर है। अब इसको इसके अंदर बंद कर देते हैं कवर को। तो दोस्तों अभी एक कंप्लीट होगी ये ऐसी। अब इनको चेक करते हैं जरा, इसको लगा के देखें दोस्तों। Bluetooth mode paired.